Hi, my name is Sana. Please like and subscribe to my channel. So for today's video, back tomorrow morning. मैंने पहले ही formal मारी starting. So let's get back to topic. Tomorrow morning, we are leaving for Vishnu Devi. So this was an unplanned trip. And ignore my messy look and ignore the background also. I'm making Maggie also side by side. So. Maybe my concentration goes there also. That's why. So we are going by train. Plane में बहुत बार जा चुके हैं. Plane में like मज़ा तो आता है, but like train, this like a new train. If you have heard about it or know, but if you not heard about it, I'll tell you. It's a train of Bharat that like is direct to Katra. It's in the morning 6 a.m. and reaches there at Katra at 2 p.m. in the afternoon. So we thought we should go from there, and it's just and like it's just like a plane. You will but different flight, that's the difference only. And the best thing about that is in plane you cannot like move your chairs at the back. You can just rotate 360 degree your chairs to the back the passengers they are sitting. So yeah, same people if you are seeing my other vlog, same people, except my grandmother and my cousin sister. You have fortune, I think, all in the vlog. So yeah, and right now it is 7:14 p.m. Like if you see this screen, today is, by the way, 8th September, and in the morning we have to leave. In the morning, I have not put in my mic yet because I have put my camera over here and my phone, so that I have not put a tripod or anything in case it falls over. So yeah, that's all about it, and I will be back on Saturday or Sunday. And guys, next week is my party. I'm super duper duper excited. By the way, guys, not must be knowing when is my birthday, because I've just started my YouTube channel on 29th of November. That's why, so if you don't know my birthday, this is gonna be my 12th birthday. And my birthday is on Wednesday, coming Wednesday. Just 1 week left, like some 6 or 7 days. So it's on 15th September 2009. I was born in 2009. So I'm bug nahi karti aur 3 minute ka video nahi chala. So peace out. So ये मेरी मैगी, ये मैंने box में रखी हुई थी, पता नहीं क्यों. And इधर मैंने pan में लगाया है. कढ़ाई मेरे पास थी बट मैंने नहीं लगाई. तो गाइस, सिर्फ आप लोग के लिए अपने फ़ोन की इतनी सारी मेमोरी खाली की है, तो मैं व्लॉग बना पाऊँ तो अच्छी क्वालिटी में डाल दूँ. तो इसलिए पीस आउट टू डू. तो गाइस, उसका ट्राईपॉड मैंने लगाया था, मेरे को फेल हो रहा है बार बार. कोई एक्चुअली गाइस, इसका कोई सपोर्ट नहीं है ना इसलिए बेटा. तो अभी मैंने मैगी लगा दी है गाइस. कौन कौन सब्जी मैगी खा, कॉमन करके जरूर पता होना. आजकल जो लार्ज वाला फैमिली पैक होता है उसमें मतलब ऐसे जिप पाउचेस वगैरह में आ रहे हैं. सॉरी कर मेरे फेस में दिख रहा हूँ कैंडल बस क्या. और यहाँ मेरी मैगी खोल चुकी है थोड़ी सी और जलना स्टार्ट हो रही है. मेरी पहली बार देख रही थी सब फटाफट में सारे आते, फिर मैं आपसे देखती. बाय. ओके, अभी कुछ मैगी ऐसी थी बहुत अगली सी, तो मैंने सिर्फ मसाले ऊपर डाल के रखा है. और मैं एक और चीज़ बता देती हूँ आप लोगों को कि पापा ने इकोनॉमिकल क्लास बुक किया है, तो इसलिए उसी में उस वाले में आता है मतलब सीटेट वगैरह करने का. एंड होटल का नाम मुझे भी पता नहीं है, बुक किया है पापा ने तो इसलिए मुझे भी पता नहीं. मैं पूछ के बता दूंगी आप लोगों को. एंड गाइस, दिस व्लॉग इज गोना बी अ बिट लॉन्गर, मोर देन 15 मिनट्स.
only 20 minutes. So better pause the video and grab some snacks for yourself, because this is gonna be a small short movie. And guys, मैंने आपको शायद last vlog में बताया होगा कि अब मैं अब से मंडे वेंसडे फ्राइडे एंड सैटरडेज का मैंने सैटरडे का रखा हुआ है. अगर मैं डाल पाई तो डाल दूंगी, अगर नहीं डाल पाई तो सो सॉरी. तो या दैट बट मैं डाल दूंगी जितने, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ब्लॉग्स पड़े हैं. एंड गाइज मे बी इस वीक, मतलब इस मंथ ऑफ सितंबर टिल 23rd सितंबर अगर थोड़े से कम वीडियोज आए तो प्लीज़ यार प्लीज़ कोऑपरेट विद मी, क्योंकि मेरे एग्जाम्स हाफ ईयरली चल रहे हैं. एंड इनफैक्ट कल ही मैंने दिया एक हाफ ईयरली अपना SST का, सो प्लीज कॉम्प्रोमाइज विद इट. और मैं कल, मेरा एक टेस्ट है, मैं प्री टेस्ट दूँगी बिकॉज हमारे 6 बजे की ट्रेन है सुबह, वही वाली जो मैंने आपको बताई. एंड मेरा पेपर है 7:30 to 9:45 सुबह में, तो शाम में होता तब भी कुछ कर लेते, बट दैट्स वाई मैंने अपनी टीचर को बता दिया था. एंड या मैं सो शॉर्ट बनाने की कोशिश. एंड गाइस व्हाट वाज सरप्राइज कि मैंने पैकिंग नहीं की है, मैंने पैकिंग नहीं की है गाइस. देख पूरी की पूरी पैकिंग पड़ी है. इनफैक्ट मैं आपको क्लिप भी दे दूंगी इसके बाद. इसके बाद तो अभी मेरी नाक थोड़ी समदार दिख रही है, इफ यू कैन सी मी जूम कर. वाओ बताओ यार कौन कौन मैगी खाता है. ओप्स दिस इज टू वेम. और गाइस मैंने कर्ल किया था तो वो हो गया था, बट अब मैंने फिर स्ट्रेट कर दिया. सो या पीस आउट टू डूल्स माय न्यू आउटरो. पीस आउट टू डूल्स जो भी क्लिप काटूं न्यूज़ में आपको सुनाया. पीस आउट टू डूल बाय. गाइस लास्ट क्लिप आपने देखी थी वो 7:15 की थी, जब मैं मैगी बना रही थी. एंड राइट नाउ अभी हम हमारे फोन से ब्लॉक कर रहे हैं, मम्मा का फोन यहीं पे है तो ऑब्वियसली यही. तो अगर आप देख सकते हो यहाँ पे तो 23:58 10:11:58 हो रहे हैं अभी, मतलब कह सकते हो पैकिंग हो गई है और नहीं भी हो गई है. जी यार मेरी तो हो गई है एक बैग में. अब एक पापा मम्मा की थोड़ी छोटी तो मैं आपको फटाफट दिखा देती हूँ मेरे बैग में मैंने क्या क्या रखा है. सबसे पहले हमारे पास दो कैमरा के ऑप्शन है, हम कौन से जाएंगे, बड़ा वाला, बड़ा वाला कैरी करने का उतना कुछ वो है नहीं तो निकॉन वाला होता है, बट हम वो ले जाएंगे. नहीं आई डोंट नो एक ये वाला है, आई डोंट नो ये केस लॉजिक का कोई ब्रांड है, बहुत पुराना कैमरा है. ओ एक्चुअली ये भी इनकी ये वाला कैमरा है, ये वाला अभी इसमें बैटरी नहीं है चार्ज करेंगे. तो ये है निकॉन कूल पिक, निकॉन कूल पिक्स L6 अगर देख सकते हैं. पुराना होगा उनको लोग सोचोगे इतना हिल क्यों रहा है कैमरा, वो कैमरा थोड़ा टेढ़ा पकड़ा है. डोंट माइंड गाइस. तो ये दिखा दिया था मैंने आपको. और दूसरा हमारे पास ये सोनी का है, ये वाला दोनों छोटे वाले हैंडी कैमरा नहीं कहूँगी. तो ये है बहुत कैमरा लेने के लिए खेत है, इससे एक्चुअली लिखा नहीं है बट ये वाला है. मैं पढ़ के बता दूँ जो जो है. ये है 14.1 सोनी का मेगा पिक्सल कार्ल जेसिस व्हाटएवर जिसको भी इस कैमरा के बारे में. अगर आप देख सकते हो ये है, ये है ये रहा इसके बगैर भी सुपर नहीं वो दिखेगा नहीं दिखेगा. चलने दो ना यार. ओके मेरे को कैमरा में उल्टा सीधा दिख रहा है एकदम डल हो गया. ये रहा सो यार ये दो कैमरा है, लेट्स कैमरा तो हम ऐसे दिखा रहे थे फोटोग्राफर को. यस गाइस तो ये दो तो कैमरा हो गए. और ये मेरे ग्लासेस हैं, ये वाले शेड्स कह सकते हो. ये थोड़े बड़े जाए थे क्योंकि पापा के पुराने हैं, मेरे को अच्छा लगा तो मैं आपको दिखा रही थी. थैंक यू एंड गाइस सॉरी फॉर मेरी लुक्स के, हम रात में शूट कर रहे हैं ये, मेरे बाल अगर आगे पीछे हो रहे हैं तो सॉरी फॉर दैट. एंड लिक्विड वाला थोड़ा मतलब ज्यादा आ जाता है, तो स्प्रे वाला एक स्प्रे बहुत अच्छा लगा है. तो ये दोनों है बायो फ्रेश प्योर हर्बल, मैं फंबल मार गई, बायो फ्रेश प्योर हर्बल. क्या हुआ दिस इज नॉट स्पॉन्सर्ड बट इसी बता रही हूँ, बाय कर सकते हो, इनकी स्मेल बहुत अच्छी है. एल्कोहल हैंड रब लिक्विड WHO रिकमेंडेड फॉर्मूला है, तो बहुत प्रीटी तो कहीं स्मेल. और ये इसमें टिकट वगैरह मैं इन्फॉर्मेशन नहीं दिखा सकती, सो सॉरी. आप ये देख लो नीचे अभी कुछ नहीं दिखाऊंगी मैं. नहीं ये वैक्सीनेशन लगाई थी, दोनों डोज लगाए हैं तो उसके लिए सर्टिफिकेट है. और हमारी उसकी वो है टिकट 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 चल आप. ओके गाइस पता नहीं हमने सॉक्स रखे हुए हैं इस पॉली बैग में, हमने क्लोथ्स वाले आइटम्स पे आ रही हूँ. और भी हेयर बैंड वगैरह मैं आपको दिखाऊंगी. तो ये है दीदी का क्या है सॉक्स, मैंने जगह बताई ये वाला सॉक्स यूं वन सेकंड सो या वाला फॉर द कट. एंड ये भी है सॉक्स है, ये सारे उल्टे हैं क्योंकि मैंने फोल्ड ही रखे हैं. ये है
और फिर ये है बड़ा आलू बम जैसा आलू बम नहीं असली बम लग रहा गाइस वी विल बी राइट बैक फ्लैश ऑन हो गया लगा गाइस जो हाफ वाले नहीं होते इसे वाले और गाइस ये मैं समझो एक पैर है मतलब पैर का इसके अंदर रखा हुआ दूसरा मुझे वापस फोल्ड करना पड़ेगा गाइस ये तो थी हमारी सॉक्स कलेक्शन और बाकी जो हम पहन के जाएंगे वो मैं आपको सुबह दिखा दूंगी ओ या मैं फटाफट रख देती हूं फिर आपको मिलती हूं ओए ना दीदी सो गाइस ये बंदी चॉकलेट खाने से कम नहीं हो रही मेरा ब्लॉग बना मैं नहीं पकड़ रही गाइस ये सॉक्स हो गए क्या क्या अभी चॉकलेट भी खा रहे हैं हां वो आ जाएंगे ना 10-15 मिनट तो हो ही गए हमारी ये फ्रेश वंस के फेशियल टिश्यूज है थोड़े से बेटर थे नहीं सॉफ्ट टिश्यू कह सकते हो सॉफ्ट एंड सिल्की कॉलेजन हां देखा बोला था मैंने हम छोटी परफ्यूम कैरी किया क्योंकि मतलब जो ग्लास वगैरह की हो रही है और दूसरी मतलब एक थोड़ी रिस्की हो जाती है इसकी स्मेल किस किस के पास एक परफ्यूम कॉमन करके टेंगेज का गाइस तुमान प्लस टेंगेज टोन का है कुछ नहीं देखा आप लोगों ने ये है वुमेन प्लस एंगेज ऑन फ्लोरल फ्रेश पॉकेट परफ्यूम कसम से बताइए इसकी बहुत स्मेल कर लो तो नेक्स्ट जो है सबसे इम्पोर्टेंट कंगी होनी चाहिए कोम देन वन एक है टर्कोइश ग्रीन रबर बैंड बड़ा वाला एक है मैंने सी ब्लू वो वाला लाइट ब्लू कहते हैं और एक नॉर्मल ब्लैक रबर बैंड है मेरा नंबर किधर है और गाइस ये हमने रखे हैं इनके तो मतलब ओके देन ये हो गया देन ये ईयरबड्स हैं होटल वाले एडवांस्ड बैक पेन का रोल ऑन मतलब अगर कहीं भी जॉइंट पॉइंट में लग रही हो तो आप लगा सकते हो ये और ये रोल ऑन है बैक पेन का रोल ऑन मखोल बहुत गंदी है तो एक हमने लिया है छोटू सा लिबॉन सीरम फॉर ड्राई एंड ऑयली हेयर तो छोटू सा ये ना जैसे टेस्टर्स नहीं आते थे पहले न्यूज़पेपर वगैरह में नहीं नहीं टेस्टर्स वो पाउचेस में आते थे एंड गाइस ये टू कॉटन्स हैं मतलब ये कॉटन बॉल ये कॉटन बॉल ये प्रॉपर ऐसे खुल जाते हैं मैं इनको वापस रख देती हूं और गाइस दो चीजें हमारी टॉप पोजीशन है तो इस बात का कोई बात नहीं जल्दी करो मेरा कुछ चल रहा है तो बंद हो जाएगा गाइस ये है मेबेलिन का न्यू वीडियो सो गाइस ये है मेरे पास एक सेकंड वेट करो ना तुम सो गाइस ये है नॉर्मल कॉम्पैक्ट पाउडर मेबेलिन ना करो ना तुम भी सुनाई देगा होगा और गाइस इनके कुछ हो गया इनके टॉप ऑफ किया सुई धागा सो ये थोड़े से सेफ्टी पिन हैं एंड ये दो और ये मेरे छोटे क्लचर हैं दीदी का है मेरा तो अभी आप बीच से दिखाना जरा बेड की हालत हमारी गाइस ये पूरा कबाड़ा हो चुका है गाइस इसको फटाफट वापस गिरा जूम करके सीधा दिखाऊं नहीं गाइस चलो अब ये हमारे पास है ये देखिए ये है तीन बस एंड स्मार्ट एक्स्ट्रा बैग है वैसे लॉन्ड्री बैग होता है इन केस समथिंग और शॉपिंग वॉपिंग के लिए एंड अब हम आते हैं हमारे फाइनल लगेज पे क्योंकि हमारे ये लगेज है यहाँ स्पीड से एक कार्ड है तो दिख नहीं रहा कुछ भी नीचे तो ये देखिए आपके कार्ड है बस अरे दिखाओ ना ऐसे बहुत प्रिटी है देखो ना यार एक बार फ्लैश ऑन कर दो प्लीज ऐसे मतलब हॉरिजॉन्टली वैसे कितना प्रिटी कार्ड देखो ये पापा का ऑफिस से बैग लगा था ये तो इसमें है अराउंड 1, 2, 3, 4, 5 पॉकेट्स एंड यप अब मैं फटाफट आपको दिखा देती हूँ अंदर एक मिनट में दिखा रही हूँ नॉर्मल वही कपड़े हैं और गाइस मैं आपको आपने मेरे ब्लॉग लिख लिया होगा तो क्या क्या है तो अभी हम मूवी देख रहे हैं जो मैंने नाम आपको दिखा दिया मम्मी चॉकलेट पिघल दिया बाय नहीं रुको भाई मुझे कुछ और भी वो भी जब याद पड़ेगा ओके गाइस मुझे याद आ गया है वो क्या है जल्दी पहुंच जाओ कॉपीराइट वाले को अरे कर दिया ये बाय
तो गाइस ये है बेसिकली जो मुझे आपको दिखाना था, अगर आप देख सकते हो। अरे तो गाइस मुझे आपको ये दिखाना था, नॉट स्पॉन्सर्ड बट हल्दीराम वगैरह के साथ में मिले थे स्मॉल सैनिटाइजर पैकेट वाले, मुझे नहीं पता हमने कभी यूज नहीं किए हैं। तो या और मुझे आप लोगों को एक चीज़ भी दिखानी थी जो मैं आप लोगों को अपने ब्लॉग में नहीं दिखा पाई थी, शॉपिंग हॉल वाले। वैसे उसमें इतना कुछ खास है नहीं, बट स्टिल आई विल शो यू। थोड़ी आवाज़ कम कर दो प्लीज़, दो सेकंड की बात है। सो बेसिकली दिस इज़ अ कटो, यू कैन सी दिस इज़ अ कटो। ये बहुत लाइक बहुत रीजनेबल है, क्योंकि वो भी है कि एंड गाइस मैं आपको कल वहाँ मंदिर में नहीं दिखा सकती क्योंकि फोन वहाँ अलाउड है नहीं, तो जो भी हम कैमरा से फोटो वगैरह लेंगे अगर हम कैमरा ले गए तो वो शेयर कर दूँगी। सो क्विक अपडेट, ये बात बहुत तुम्हारी भी आपको दिखाई हो चुके हैं तो दो घंटे।